मैं 82 ईयर की होके इतनी एक्टिव हूँ, तुम लोग इतनी जल्दी थक जाते हो। अच्छा, इसका सीक्रेट क्या है? ये समर एनर्जी लड्डू बेटा, महंगे ड्राई फ्रूट ऐसे सूखे खाने से एनर्जी नहीं आती। के विटामिन ए, डी और के को एब्जॉर्ब करने के लिए बॉडी को प्योर फैट चाहिए होते हैं, पर मार्केट का नकली क्रीम वाला घी डाइजेशन स्लो करता है, इसलिए इसमें है सिर्फ अन्वेषण बेलोना घी। ये दही से बनता है, इसलिए पेट एकदम लाइट रहता है। टेस्ट और एनर्जी दोनों सच में नेक्स्ट लेवल है। अपनी एनर्जी वापस लाओ, कमेंट लड्डू पूरी रेसिपी और घी का लिंक डीएम कर दूंगी।